अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। तो मैं ले आया हूँ दो बहुत ही प्यारे खूबसूरत पिजन्स। ये है मेल पिजन और साथ ये है उसकी बेगम साहिबा। तो यार इनके लिए मैं साथ साथ ले आया था नेस्टिंग मटेरियल भी। मैंने कहा इनका घोंसला वगैरह बना कर देते हैं ताकि ये खुशी खुशी रहें, साथ साथ ही अंडे भी दें, उसके बाद बच्चे भी दें। खैर ये जो पराली सी नज़र आ रही है जिसे को घास कहते हैं भाई, ये होती है फ्रूट बास्केट से निकली हुई चीज़ जो कि मैं फ्रूट वाले से जाकर उठा के ले आया था। खैर मैंने गोल सर्कल सा बना के इनके पॉट के अंदर डाल दिया। मैंने कहा चलो ये खुशी खुशी इसमें बैठेंगे, जाके अंडे शंडे देंगे। पर मैं मेरे ख्याल से यहाँ पे गलत था। पहले तो ये लोग घुसते हैं आराम से सुकून से अंदर, देखते हैं कि भाईजान ये क्या डाल दिया भाईजान ने ना, तो इसका जायज़ा जुज़ा लेके भाईजान वो उसके अंदर एडजस्ट होने की कोशिश करते हैं। पर मेरे ख्याल से इनको ये चीज़ अच्छी नहीं लगी है, क्या हुआ वटेवर मुझे नहीं पता। कबूतर ने फ़ौरन ही तिनके उठा के वन बाय वन बाहर उठा के फेंकना शुरू कर दिया। कबूतरों का मेरा ये फर्स्ट एक्सपीरियंस है। खैर वीडियो पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक लाजमी कर देना। इनकी मज़ीद कोई प्रोग्रेस आती है तो उसकी अपडेट भी मैं अपने चैनल पर अपलोड करता रहूँगा, उसके लिए चैनल सब्सक्राइब कर दें। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफ़िज़।